Good morning, students. In computer networks, today's topics were flow and error control. In data link layer, we already learn about LLCs. But when we transfer the data from one end to the another end, by several methods, just like source to destination, or point to point, or hop to hop delivery, or etc. We use flow and error control to transmit data from one end to the another with the easiest way. So in this topic, we talk about what is flow control and what is error control. Okay. First part of that flow and error control is framing. What do you mean by framing? In data link layers, we transfer the data packets into frames. Okay. And what do you mean by frame? Can anybody tell me about what do you mean by frame? What is frames? What do you mean by frame and what is frames? Frame in our postal system practice in a types of frame. The frame is a basically transferring of data from a unit by which we transfer data from one end to the another end. In frames, we discussed the size and the fixed size and the variable size. This is an architecture of a oriented protocol in frame. There are different ways to transmit data from one end to the another end. In this, first we saw the flag. What do you mean by flag and what do you mean by header? In previous lecture, we already learned about headers. In this lecture, we talk about flags. What do you mean by flags? Flags is a indication of bits, indication in bits by which we see that our data is started. After that, the flag, we send the data in a form of header. In a header, there are so many fields. Each fields contain their own meaning. With the help of that meaning, we transfer data from one end to the another end. After that, there are a variable number of characters. In these characters, we send the data to the upper layer, which is known as the third layer of a OSI ISO reference model. What is that layer name as? Third layer kya hoti hai beta? First layer is physical layer, second layer is data link layer, and the third layer is transfer layer. What? Network layer. Okay. In this, we transfer data from network layer, which means that it is a responding mode of a flag. When we are in requested mode, we transfer data from upper layer to the lower layer, that is known as application layer, to the physical layer. And physical layer transfer from data in a destination with the help of data link layer. They transmit the data in a destination and in a requested mode. These characters and this method has been followed. These are the basic diagrams of frames. Can you draw that? Please draw it. Okay, now we move in next slides.
there is some issue in. In this, we already learned about byte stuffing and stuffing method. What is the meaning of stuffing? क्या होता है stuffing? कोई बताएगा मेरे को? Stuffing करी होगी कहीं ना कहीं, किसी ना किसी ने, किसी ना किसी तरीके से. कोई बताएगा मुझे stuffing क्या होती है? Please. जैसे देखिए आप एक डेटा फ्लैग ऊपर से आ रहा है ऑलरेडी, एक इसमें हमने स्टफ करेंगे कुछ डेटा को इन अ फॉर्म ऑफ डेटा फ्रॉम अपर लेयर. ये जो आर्किटेक्चर है 1, 2, 3, 4, 5, 6, ये 6 ब्लॉक्स का एक आर्किटेक्चर है जो हम स्टफ करेंगे प्रीवियस स्लाइड वाले फ्रेम्स के अंदर. विद द हेल्प ऑफ दैट, विद द हेल्प ऑफ दिस स्टफिंग फ्रेम्स, वी ट्रांसमिट ड्यूरिंग, वी कैन ट्रांसमिट दैट फ्रेम एंड स्टफ. विद द हेल्प ऑफ दैट स्टफ वी कैन आइडेंटिफाई दैट अवर डेटा इज सेंडेड टू द डेस्टिनेशन or the destination send the response of the data which is sent to the source is in a form of correct way or error free message or not error free message. जैसे हम बात कर रहे हैं अभी आप और मैं, जब भी मेरे को कोई एक डेटा स्टफ करना पड़ता है तो मैं कुछ ना कुछ तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछता हूं और आप मेरे को रिस्पॉन्स देते हो, से यस और नो? यस सर. ठीक है ना, तो एक मेथड है कि हमेशा सर बार बार एक ही क्वेश्चन पूछते हैं से यस और नो, ये आपको सुनाई दे रहा है ना? तो इस क्वेश्चन का रिस्पांस जब जब आपके एंड से मेरे पास आता है, विच मींस दैट आप लोग एक्टिव मोड में हैं या नहीं है, एक चीज वो हमें समझ में आता है. दूसरी चीज ये समझ में आती है इन अ फॉर्म ऑफ डेटा बिट्स. अगर इसी चीज को हम ये करें कि एक पैटर्न है, इन अ फॉर्म ऑफ पैटर्न हम उस मैसेज को भेज रहे हैं डेस्टिनेशन की तरफ, या डेस्टिनेशन उसका रिप्लाई कर रहा है सोर्स की तरफ, तो वो एक फॉर्म ऑफ पैकेट या इन अ फॉर्म ऑफ स्टफ इस तरीके से हमें भेजे ताकि हम बड़े बड़े मैसेज को इन अ फॉर्म ऑफ फ्रेम्स में डिवाइड कर पाए. मतलब अगर हमारे पास लेंथ है 1 GB मैसेज की, तो हमने क्या करा कि हमने एक पैटर्न बना लिया कि हर 10 MB के बाद एक स्टफिंग बिट भेज देंगे. वो स्टफिंग बिट क्या करेगी, वो लोकेशन बता देगी कि हमारा डेटा किस एंड तक सही भेजा. अगर इसका प्रैक्टिकल एग्जांपल हम आपको बता रहे हैं, अगर मैं 1 GB का डेटा पूरा इकट्ठा उठा के आपको भेज देता हूं, या मैं पूरी क्लास का लेक्चर का पूरा नोट्स एक बार से लेके आखिरी तक मैं पूरा कंप्लीट कर देता हूं, बोल देता हूं, आपको पहला शब्द समझ में नहीं आया, या बीच में शब्द में समझ में नहीं आया, या आखिरी में समझ में नहीं आया, इन तीनों में अगर आप आइडेंटिफाई करना चाहोगे तो क्या हम आपको ट्रेस कर पाएंगे कि आपको कहां तक समझ में आया कहां तक नहीं समझ में आया? नहीं हो पाएगा. इसलिए बार बार टीचर क्या करता है, क्वेश्चन पूछता है क्या आपको समझ में आया, आप बोलते हैं यस और नो, दोनों पॉसिबिलिटीज है. अगर आप बोलते हो यस, विच मींस दैट मेरा डेटा जो मैं समझाना चाह रहा था आपके एंड तक वो प्रॉपर पहुंच पाए, ठीक है. अगर बोलते हो नो, तो मैं समझ जाऊंगा कि ये जो मैंने टॉपिक डिस्कस किया था इससे पहले मेरे को इस टॉपिक को रिपीट करना है, ठीक है. अच्छा, अगर आप नो बोलते हो तो एक टर्म, टेक्निकल टर्म में डेटा ट्रांसफर किया सीएन के अंदर एक वर्ड यूज हो जाता है ARQ, दैट इज नोन एज ऑटोमेटिक रिपीट रिक्वेस्ट. नो बोलने से मतलब जैसे ही आपने बोला नो, तो मैं पूछूंगा कि मैं बताऊं, फिर से बोलोगे हाँ हाँ, तो उसी मैसेज को आप रिपीट करिए सर ताकि हमें समझ में आए, ठीक है. इसी तरीके से यहां पे सीएन में स्टफिंग उसका काम करता है, आइडेंटिफिकेशन का काम करता है कि इधर तक का मैसेज सही पहुंचा है या नहीं पहुंचा है, उसकी ट्रेसिंग करने के लिए स्टफिंग हम यूज करते हैं, ठीक है.
तो हमने ये जैसे फ्रेम है, फ्रेम जो सेंड किया है, ये इस बेसिस पे स्टफिंग कर दी है, ये पूरा का पूरा फ्लैग से पहले और फ्लैग के बाद में एक पैटर्न के तौर पे स्टफ कर दिया, ठीक है। जैसे जैसे इंग्लिश का पैटर्न होता है तो उसमें फुल स्टॉप मींस क्या होता है, इंग्लिश का वो सेंटेंस खत्म हो गया, सेंटेंस फिनिश हो गया। हिंदी में पूर्ण विराम इसी तरह से वर्क करता है। कॉमा का मतलब क्या होता है, एक पार्ट ऑफ सेंटेंस, वन पार्ट सेंटेंस फिनिश हुआ, ओके। इसी तरीके से अलग अलग लैंग्वेज में अलग अलग तरीके से हैं, वो जो स्टफिंग है फुल स्टॉप भी है, वो स्टफिंग कॉमा भी है, वो आपके पैटर्न पे डिफाइन करता है। उसी तरीके से जब हम डेटा भेजते हैं एक एंड से दूसरे एंड पे, तो वही स्टफिंग यहाँ बाइट स्टफिंग के तौर पे यूज करी गई है। इसके लिए हमने दो एक्स्ट्रा बाइट यूज करे, तो हमें समझ में आ गया कि हमारी शुरुआत और हमारे खत्म के बीच में हमने स्टफिंग किया, ताकि हम पता करें कि हमारा जो फ्रेम है वो प्रॉपर पहुंचा है कि नहीं पहुंचा, ठीक है। ये डायग्राम भी आप स्क्रीनशॉट के तौर पे बना ही चुके होंगे, नहीं है तो कंप्लीट करिए प्लीज। बाय स्टफिंग इज अ प्रोसेस ऑफ एडिंग ऑफ वन एक्स्ट्रा बाइट व्हेनेवर देयर इज अ फ्लैग और एस्केप कैरेक्टर इज इन अ टेक्स्ट। अब बाइट कब यूज करा जाता है, जब जब हम फ्लैग होता है या एस्केप होती है, इससे पहले हम स्टफिंग यूज करें। तो इस फील्ड में दो एक्स्ट्रा बाइट के तौर पे हमने यूज करा गया। अब ये ESC क्या है, इसका पैटर्न क्या है, ये आगे चल के देखेंगे या इसी लेक्चर में आगे देखेंगे, अभी हम इस पर डिस्कस नहीं कर रहे, ठीक है। अब जैसे अब ब्रिट ओरिएंटेड प्रोटोकॉल है, विच मीन्स दैट एक प्रोटोकॉल है जिससे पहले जो हमने देखा था वो कैरेक्टर ओरिएंटेड था, अब बिट ओरिएंटेड है, मतलब स्ट्रीम्स ऑफ वैल्यूएबल ऑफ बिट्स फ्लो हो रही है एक एंड से दूसरे एंड, क्योंकि फिजिकल लेयर बिट ओरिएंटेड वे में वर्क करती है, तो वो बिट के तौर पे हम डेटा भेज रहे हैं अपर लेयर में या लोअर लेयर में इन अ फॉर्म ऑफ रिक्वेस्ट और रिप्लाई, ठीक है। तो बिट स्टफिंग इज अ प्रोसेस ऑफ एडिंग ऑफ वन एक्स्ट्रा जीरो वेयर द फाइव कंसेक्यूटिव वंस फ्लो जीरो इन द डेटा, सो दैट रिसीवर डू नॉट मिस्टेक द पैटर्न फॉर अ फ्लैग। अब यहां पे उसने क्या बोला कि यहां फ्लैग है, फ्लैग में वैल्यू क्या है ये बताओ, जोर से कोई भी एक व्यक्ति पढ़े, कितने नंबर ऑफ पंच है, सिक्स सर, सिक्स। देयर आर, ठीक है, फ्लैग हमारा स्टार्टिंग और एंड को डिफाइन करने के लिए एक मेथड है। अगर मेरे पास कंसेक्यूटिव सिक्स वंस मिल जाते हैं कहीं पर भी, तो मैं क्या समझूंगा उसको कि वो मेरा क्या होगा, फ्लैग होगा। अगर मेरी डेटा बिट में बाय चांस मे बी और मे नॉट बी नंबर ऑफ वन सिक्स टाइम मिल गए, विच मीन्स दैट मशीन उसको फ्लैग करेगी किसकी तरफ है, फ्लैग के तौर पे। तो हमने क्या एक मेथड निकाला स्टफिंग, स्टफिंग के बहुत अलग अलग मेथड्स होते हैं, अलग अलग तरीके होते हैं, डिपेंड ऑन द फ्लैग, हमारा स्टफिंग जो होगा वो फ्लैग के ऊपर डिपेंड करेगा। तो जैसे ही हमने फ्लैग निकाला, उसमें क्या बोला कि सिक्स नंबर ऑफ वंस नहीं मिलने चाहिए मेरे पास, मैं जो डेटा भेज रहा हूं उसमें अगर सिक्स नंबर ऑफ वंस मिल गए, विच मीन्स दैट मैं उसे ट्रीट करूंगा एज अ फ्लैग। तो उसने क्या किया कि फाइव कंसेक्यूटिव वंस मिलेंगे तो उसके बाद जीरो पुट कर देगा, डिमांड क्या है फ्लैग की, छठा वन, ओके यस। अब डेटा बिट में भेज रहा हूं, लगातार भेजते जा रहा हूं आपके पास में जो भी डेटा जा रहा है इन अ फॉर्म ऑफ फाइव वंस उसके बाद जीरो, फाइव वन उसके बाद जीरो, फाइव वन उसके बाद जीरो, फाइव वन उसके बाद में जीरो, ओके। हमने ऐसा क्यों किया, हमने ऐसा इसलिए किया कि हमारा जो डेटा है, अगर हमारे डेटा में फाइव वन के बाद जीरो है, ओके, हमारे डेटा में फाइव वन के बाद जीरो है,
तो उस जीरो से पहले मेरे पास एक स्टॉप बिट आ जाएगी, दैट इज नोन एज जीरो बिट। ठीक है, तो हमारे डेटा के अंदर, हमारे डेटा के अंदर हमारी लेंथ बढ़ती जाएगी। ठीक है, और उस लेंथ में कितने नंबर ऑफ फ्लैग बिट्स यूज होंगे वो हमारी इंफॉर्मेशन हेडर में होगी, स्टॉप बिट सॉरी, कितने नंबर ऑफ स्टॉप बिट्स यूज होंगे वो इंफॉर्मेशन हमारे पास किसके पास रहेगी, हमारे हेडर में होगी। जैसे हमने, हम एज अ डेटा हम ट्रांसमिट करने के लिए फ्लैग बिट बना दी और हमारे पास हमारा डेटा है और हमने बोला कि हमने 5 बार फ्लैग बिट यूज करिए, स्टॉप बिट यूज करिए, सॉरी बार बार फ्लैग बोलो, स्टॉप बिट यूज करिए, तो विच मीन्स दैट कितने बार मेरे को नंबर ऑफ वंस 5 मिले हैं, 5 मिले हैं, 5 टाइम्स। अगर हमने 6 बार स्टॉप बिट यूज करिए, विच मीन्स दैट हमारे पास इस एग्जांपल में, इस एग्जांपल में नंबर ऑफ वन 5 टाइम मिनिमम 6 बार मिली है। अगर हम ये बोले इस एग्जांपल में हमें स्टॉप बिट हमने 2 यूज करी है, विच मीन्स दैट इस एग्जांपल में हमें नंबर ऑफ वंस कंटिन्यूस 5 टाइम 2 बार मिला है। ठीक है, अगर कोई डेटा है, इसकी पॉसिबिलिटी है, जैसे आप लोगों ने टीओसी पढ़ रहे होंगे मेरे ख्याल से, ओके आया ना? यस सर, यस सर। अगर मैं ये बोलूं 0 5 टाइम वंस फिर 0, ओके, एक ग्रामर है, ठीक है, विच मीन्स दैट, और हमारी कंडीशन क्या सेटिस्फाइड नहीं होनी चाहिए, यहां कंडीशन की बात करो तो या इस फ्लैग बिट के अकॉर्डिंगली हमारे ग्रामर क्या बनेगी, 0 6 टाइम 1 और 0 0। हमारे पास 0 6 टाइम 1 और 0 मिले तो मैं किसके पास पहुंचूं, फ्लैग के पास, नहीं कौन सी, किसे, कौन सी स्टेप कहते हैं, एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है, दूसरा क्या बोलता है, एंडिंग पॉइंट, मतलब फाइनल पॉइंट। ठीक है, 0 6 टाइम 1 और 0 हूं तो मैं किस ग्रामर के एंड में पहुंच जाता हूं, एक्सेप्ट हो जाती है हमारी ग्रामर। ठीक है, हमारी ग्रामर, अगर हमारे पास बीच में डेटा 0 6 टाइम 1 और 0 मिले और हम एंड पॉइंट में ना पहुंचे या डबल सर्कल ग्रामर में ना पहुंचे, विच मीन्स दैट हमारी ग्रामर में कुछ मिस्टेक है, हाँ या ना, एक्सेप्ट करने वाले, ओके। तो ये उसी तरीके का एक एग्जांपल है स्टॉप बिटिंग, और ये चीज वहीं से आई। ठीक है, ओके, अब बिट स्टॉप इसमें एग्जांपल देके रखा, हमें ये एग्जांपल मिला और हमने कितनी बार जीरो को स्टॉप करा गया, ये रेड से सिंबल से डिफाइन है, कितनी बार स्टफ करा है उसमें, 2 times 2 points। तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें सभी लोग। सर ये फ्लैग बिट्स का समझ में नहीं आया, ये इसका वर्क क्या है आखिर? फ्लैग बिट आपको बताएगा कि कब आपका डेटा स्टार्ट हो रहा है और कब आपका डेटा खत्म हो रहा है, इन अ फॉर्म ऑफ फ्रेम्स, हमारी फ्रेम कब चालू हो रही है और कब खत्म हो रही है। आपने नंबर ऑफ फ्रेम्स में एक पैकेट को डिवाइड, चलो एग्जांपल देते हैं अपन फिर से, ठीक है, इसको अच्छा